हेलो दोस्तों, राधे राधे। स्वागत है एक छोटे से मिनी ब्लॉग में आपका। और इधर देख सकते हो ये प्राइम कोट हो चुका है, यहाँ WMM हो चुका है और इस पे ऊपर मार दिया प्राइम कोट। और अभी हमें रोड के ऊपर और नीचे काम चल रहा है। और ये सामने ट्रैफिक भी चल रहा है, आप देख सकते हो। ये कलबुर्गी से सोलापुर के लिए रोड गया है। और अभी हम आ चुके हैं ये GSB की साइड पे। और यहाँ JCB ये देख सकते हो गड्ढा कर रही है। उधर टेलर पे पेवर खड़ी है, ये पेवर यहाँ उतरेगी, इसके लिए गड्ढा किया जा रहा है। यहाँ टेलर लग जाएगा बैग में और ये पेवर उतर जाएगी। और सर्वे वाली भी टीम घूम रही है, ये सर्वे वालों की इधर खड़ी है गाड़ी। और उधर टीम लग रही है अपने अपने काम में। इधर बेड तैयार है।